नमस्कार आपण समस्त को स्वागत करुच्छे मो यूट्यूब चैनल को आशा करी आपण मैंने समस्ते भल थे। तो आपण मानी आउ गोटे फ्रेश और नुआ जॉब नोटिफिकेशन नहीं कर आसी तो समय नष्ट नक चलते नोटिफिकेशन आड़ को टे जावा। तो नोटिफिकेशन टी आपंकर आसी आसाम राइफल तरफ ठीक अच्छे। तो आसाम राइफल आ गोटे आपको या पूर्वर मु नोटिफिकेशन देती से तो ऑनलाइन अप्लाई सरी जाइए। तो यहाँ आ गोटे देखूँ आसाम राइफल तरफ आपंकर टेक्निकल आउ ट्रेड्समैन आपंकर ट्रेडमैन जॉब वैकेंसी बाहर आसूची ठीक अच्छे। आसाम राइफल तरफ आपण को 1380 पोस्ट आपणकर वैकेंसी बाहर ठीक अच्छे। आपणकर टेक्निकल आउ ट्रेडमैन आपणकर 1380 वैकेंसी बाहर आसूची। तो चलतु फुल नोटिफिकेशन टिके देखीदवा। देखो आसाम राइफल तरफ आपणकर आसूची वैकेंसी ठीक अच्छे। टोटाल पोस्ट आपन को कहीदेली 1380 आपंकर आसूची पोस्ट नेम ट्रेडमैन आपंकर टेक्निकल आउ नॉन टेक्निकल भी आपंकर आसूची ट्रेडमैन्स ठीक अच्छे। जेंडर बोथ मेल फीमेल पोस्ट में एलिजिबल हो पारे। हु कैन अप्लाई नो ऑल ओडिशा सॉरी ऑल इंडिया कैंडिडेट पोस्ट में एलिजिबल हो पारे ठीक अच्छे। तो आसाम राइफल मैंने आप भाई मैंने खाली आसाम पिला ठीक अच्छे। तो ऑल इंडिया कैंडिडेट पोस्ट में एलिजिबल हो पारे ठीक अच्छे। एप्लिकेशन मेथड आप ऑनलाइन माध्यम एप्लाई करेंगे। एप्लिकेशन स्टार्ट डेट देखो आप 30 एप्रिल एप्लिकेशन आपंकर स्टार्ट हो। तो एपर्यंत यार नोटिफिकेशन आपको आसी तो खूब शीघ्र ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको पाखु पहुँची जीव ठीक अच्छे। एप्लिकेशन लास्ट डेट देखो अपडेट सुन अच्छी कारण यार एप्लिकेशन ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपंकर बाहर जिते ऑफिशियल नोटिफिकेशन बाहर जीव से आपण को पाई यार लास्ट डेट बोले ठीक। तो आप 30 एप्रिल आपंकर यार बाहर ऑफिशियल नोटिफिकेशन ऑनलाइन स्टार्ट ठीक अच्छे। जॉब लोकेशन देखो ऑल इंडिया रे आप जॉब लोकेशन पाइबे। ऑफिशियल वेबसाइट आप देखी दिंतु assam-rifle.gov.in ठीक अच्छे। अधिक इनफॉरमेशन जानवा चाहते जदि आप ऑफिशियल वेबसाइट रे आप चली अधिक इनफॉरमेशन पाई जॉब लोकेशन कि आपको अपकमिंग जॉब आसाम राइफल ठीक अच्छे। तापर आम देखिए देखो पोस्ट नेम वाइज वैकेंसी आउ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ठीक अच्छे। तो आपण को देखो रोड पर आपणकर 10 पास डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियर आप करेंगे ठीक अच्छे। वैकेंसी आपन 17टा पोस्ट अच्छी। एज 18 ରୁ 23 वर्ष मध्य होते आप पोस्ट पर एलिजिबल हो पारे। क्लार्क देखो आप +2 पास करेंगे। इंग्लिश टाइपिंग 35 WP आपको हो हिंदी टाइपिंग 30 WP आप करुवे। वैकेंसी आपको देखो 287 आपको वैकेंसी ए पोस्ट पर आपंकर मिल ठीक अच्छे। एज लिमिट 18 ରୁ 25 वर्ष मध्य होते पोस्ट पर एलिजिबल हो। तापर आपको देखो ऑपरेटर रेडियो आपको 10th ITI पास करेंगे पोस्ट पर एलिजिबल हो। वैकेंसी देखा पोस्ट वैकेंसी आपको 729 टी आपंकर रही। एज लिमिट 18 ରୁ 25 वर्ष मध्य हो ठीक अच्छे। रेडियो मेसीनिस्ट आपको देखु आपंकर 10 डिप्लोमा रिलेटेड ट्रेड रे आपन करेंगे पोस्ट पर एलिजिबल हो। वैकेंसी 72 पोस्ट पर आपंकर अच्छी। एज लिमिट 18 ରୁ 25 वर्ष मध्य होते पोस्ट पर एलिजिबल हो। तापर देखो लैब असिस्टेंट यू आपको देखो 10th स्टैंडर्ड आपंकर स्टार्ट होगा। जब खाली आप 10 पास करेंगे भी पोस्ट पर एलिजिबल हो। देखो लैब असिस्टेंट आपको 10 पास करेंगे। वैकेंसी 13टी पोस्ट पर अच्छी। 18 ରୁ 23 वर्ष मध्य होते एप्लाई करेंगे। नर्सिंग असिस्टेंट देखो आपको 10 पास करेंगे। वैकेंसी आपको 100टी पोस्ट अच्छी। एज लिमिट 18 ରୁ 23 वर्ष मध्य होते एप्लाई करेंगे ठीक अच्छे। आपको सब 10th पास। तापर आपको देखो वेटेरिनरी फील्ड असिस्टेंट देखो +2 आउ डिप्लोमा वेटेरिनरी साइंस रे करथिले आपन एप्लाई करि पारिबे ठीक अच्छे। आया देखो आपंकर 10th पास करथिले पोस्ट पर एलिजिबल हो जिवे। तापर देखो आपको वाशरमैन ठीक अच्छे। वाशरमैन भी आप 10 पास करथिले पोस्ट पर एलिजिबल हो। वैकेंसी 80टी पोस्ट पर आपंकर अच्छी। एज लिमिट 18 ରୁ 23 वर्ष रही ठीक अच्छे। तो 10th पास पिला भी आपको 5-6टा मिनिमम 500 प्लस ठीक अच्छे। 500 प्लस आपंकर वैकेंसी रही से 1300 रू ठीक अच्छे। तापर देखिए आपको सिलेक्शन प्रोसेस रे आपंकर फिजिकल हम ठीक अच्छे। तापर आपंकर रिटिन हम स्किल टेस्ट हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल टेस्ट एतकिका आपंकर सिलेक्शन प्रोसेस रे रही ठीक अच्छे। प्रथम आपंकर फिजिकल PMT आउ PET आपंकर हम तापर रिटिन एग्जाम स्किल टेस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल टेस्ट क्वालिफाई कले आपन जॉब पर एलिजिबल हो जिवे। तो देखो मुझे आपको फिजिकाल कहूँ देखो आपको सबुथ आपंकर फिजिकाल ना ठीक अच्छे।
जो जगह फिजिकाल अच्छी सेगारे आपको फिजिकाल देवे, जगह फिजिकाल ना सेगारे फिजिकाल देवे। डायरेक्ट रिटन एग्जाम, स्किल टेस्ट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल एग्जाम आपंकर हम। तो कौ कौ फिजिकाल अच्छी कौ फिजिकाल ना, तो सेटा आम केमती जाना ना जिते फुल नोटिफिकेशन आसो से सब मेंशन कर दिज्व। ठीक अच्छे, तो यार सर्ट नोटिफिकेशन आसी, तो यार सर्ट नोटिफिकेशन आप जदि देखा चाहते आम टेलीग्राम चैनल आप निहाती जॉइन हो। ठीक अच्छे, से आम नोटिफिकेशन प्रोवाइड कर देचु। आउ अधिक इनफॉरमेशन जदि जानवा चाहते तार यार ऑफिशियल वेबसाइट मुझे कहीदेली, आउ थे कहीदे www.assamrifle.gov.in। ठीक अच्छे, से ऑफिशियल वेबसाइट रे जाकर आप आउ थे भल भाव चेक करेंगे। ठीक, तो ये थी आपण छोटिया इनफॉरमेशन टी जब आपको भल लगी ताले पोस्ट पाई आप निहाती एप्लाई करेंगे। तो एप्लाई करने आपको 30 एप्रिल पर्यंत वेट करने पड़ो। आउ थे यार ऑफिशियल नोटिफिकेशन आसीगले आउ थे आम आपन को भल भाव अपडेट करदेबू। ठीक अच्छे, अपडेट कर सारापर आप निहाती आउ थे रीड करदे से नोटिफिकेशन रीड कर सारापर एप्लाई करेंगे। तो वीडियो जब आपको पसंद लगी लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करदे, कारण एमती लेटेस्ट जॉब नोटिफिकेशन अपडेट आम आपको सर्वप्रथम पहुँचाई था।